हेलो माय फ्रेंड, तो स्वागत है आपका फिर से एक और नई वीडियो में। तो गाइज आज अपन लोग जा रहे हैं भालू देखने। हाँ सही सुने हो, भालू देखने। सो बात ऐसी है, मत पूछे कैसी है, बस बताओ भाई, कमेंट करके बताओ अभी कि भाई भालू कहाँ मिलता है। सब अपन लोग वहाँ जा रहे हैं। चलो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं तुरंत। तो गाइस आ गए अंदर, तो चलो भाई भालू देखने। और क्या, लेट्स गो। तो गाइस जिसका इंतज़ार था वो यहाँ पे, लेट मी शो यू। गाइस भालू देख के तो आप जान ही गए होंगे कि हम लोग कहाँ पे। गाइस हम लोग है भाई, ये जू है जो कि भाई उरमांझी का जू है, और इसे तो पहचानते ही होंगे। ये भाई यहाँ के गजराज भैया। नहीं देते मुझे को अलग से आता है। नहीं मत।
बस मेरे भाई आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। अगर आपको इसमें पसंद आया हो, भालू पसंद आया हो, तो भाई लाइक करके जाना, और हाँ नया है तो भाई सब्सक्राइब करके जाओ मेरे भाई। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और